देखो दोस्तों, अगर आपके भी अंदर दम है तो इसको बता कर दिखाओ। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि इसे काटने के बाद में इसके अंदर से क्या निकलेगा? अगर आपको लगता है कि इसके अंदर से एप्पल निकलेगा तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में ए कमेंट करें। और अगर आपको लगता है कि इसके अंदर से केक निकलेगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में भी कमेंट करें। तो चलो इसे काटते हैं, लेकिन काटने से पहले दोस्तों, बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। मैं सरस्वती माता हूँ। इस बार जिसको भी परीक्षा में पास होना है मैं उन्हें पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना पड़ेगा। इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 3 सच्चे दोस्तों को इस वीडियो को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। इसे काटने के बाद में इसमें से तो एप्पल निकला।